जानवरों की अनोखी विशेषताएं मैं बताना चाहता हूँ। सबसे पहले प्रश्न बोलूंगा फिर आंसर। तो पहला प्रश्न हमारा स्टार्ट करते हैं। वह कौन सा जानवर है जिसे हर वस्तु दुगुनी बड़ी दिखाई पड़ती है, यानी इसका आंसर है हाथी। दूसरा है, वह कौन सा जानवर है जिसे गुलाबी पसीना निकलता है? आंसर है इसका दरियाई घोड़ा। तीसरा सवाल है, वह कौन सा जानवर है जो हफ्तों पानी नहीं पीता है? इसका आंसर है ऊंट, रेगिस्तान का। वह कौन सा जानवर है जो बोलता नहीं है? उनका आंसर है जिराफ। अगला है, वह कौन सा जानवर है जो 30 फीट छलांग मारता है? इसका आंसर है कंगारू। वह कौन सा जानवर है जो हरम रखने का शौकीन होता है? शरम, यानी वो जानवर है हिरन। वह कौन सा जानवर है जो अंधेरे में भी देख सकता है? इसका आंसर है चीता। वह कौन सा जानवर है जो लोहे की मोटी मोटी सलाखें भी तोड़ देता है? इसका आंसर है तेंदुआ, चिड़ियाघर का आतंकवादी कहलाता है। अगला है, वह कौन सा जानवर है पैदा होने के 2 महीने बाद एक तक सोता है और बच्चों की तरह रोता है? उसका आंसर है भालू। वह कौन सा पक्षी है जो कंकड़ पत्थर भी खा लेते हैं? इसका आंसर है शुतुरमुर्ग। वे कौन सा जानवर है जो पैदा होने के समय मात्र 1 इंच का होता है? इसका आंसर है कंगारू। वे कौन सा सांप है जो कुंटेल से भी ज्यादा भारी होता है? इसका आंसर है अजगर। वे कौन सा जीव है जो अपने आंसू के कारण प्रसिद्ध है? इसका आंसर है घड़ियाल।